So we have started new chapter yesterday. The name of the chapter is Financial Statements. This is our last chapter in financial accounting. Yesterday I discussed accounting process. And in the accounting process, the last step was the preparation of the financial statement. Now, what does it cover? So financial statement basically includes preparation of trading account, profit and loss account, and balance sheet. As I discussed yesterday, trading account and profit and loss account is prepared to know the profit or loss of the business, whereas balance sheet is prepared to know the asset and liability position of the business. So in this chapter, we are going to learn preparation of trading account, preparation of the profit and loss account, and balance sheet. So first of all, what is financial statement? What is final account? So financial statements are the accounts or statement, because it includes a trading account and profit and loss account, and it includes balance sheet, and balance sheet is a statement. That's why they have written financial statements are the accounts as well as the statement prepared at the final stage of accounting cycle to judge the financial position and the financial performance of the business. So here two words are given, financial position. Financial position ka matlab hota hai asset or liability position. Saal ke end mein jab accounting year khatam hota hai, to sabhi businessmen ko ye janna hota hai ki uske business mein kitni assets hai, kitni liabilities hai. To uske liye wo balance sheet banate hai, jinse unko financial position, that is asset and liability position pata chalti hai. दूसरा वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है फाइनेंशियल परफॉर्मेंस. तो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का मतलब होता है प्रॉफिट या तो लॉस. एवरी बिजनेसमैन इज इंटरेस्टेड इन नोइंग वेदर हिज बिजनेस हैज अर्न प्रॉफिट और हैज सफर्ड लॉस एट द एंड ऑफ द अकाउंटिंग ईयर. सो दे प्रिपेयर ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से उनको पता चलता है कि बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ है या तो लॉस हुआ है, तो कितना लॉस हुआ है. तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम फाइनेंशियल पोजीशन और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस जानने के लिए साल के एंड में बनाते हैं. अब यहाँ पे जो ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम बनाने वाले हैं, उनको इनकम स्टेटमेंट भी कहा जाता है, और जो बैलेंस शीट बनाई जाएगी उसको पोजीशन स्टेटमेंट भी कहा जाता है. सो दिस इज अबाउट थ्री मेन अकाउंट्स एंड स्टेटमेंट. वन इज ट्रेडिंग अकाउंट, सेकंड इज प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और थर्ड है बैलेंस शीट. ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को इनकम स्टेटमेंट कहा जाएगा और बैलेंस शीट को पोजीशन स्टेटमेंट. ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से हमको प्रॉफिट या तो लॉस पता चलेगा, और जो बैलेंस शीट बनाएंगे उससे हमको हमारी बिजनेस की असेट्स और लायबिलिटी की पोजिशन पता चलेगी. अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज शेयर की हुई है जस्ट फॉर नॉलेज. डिड यू नो इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट अ फाइनल अकाउंट. तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए, जैसे कि फाइनल अकाउंट्स मतलब जो हम अभी पढ़ने वाले हैं, ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट, उनको फाइनल अकाउंट्स बोला जाता है. तो दिस फाइनल अकाउंट्स आर मैंडेटरी बाय लॉ, मतलब सभी बिजनेसमैन को इसको बनाना कंपल्सरी है. Every business firm is required to prepare final accounts at the end of the accounting year. अच्छा, उनका accounting year क्या होगा? तो most of the business houses have to follow accounting year from 1st April to 31st March. तो साल का end होगा 31st March को. तो ये जो भी final accounts हम बनाएंगे वो साल के end में बनाएंगे, मतलब 31st March को बनाए जाएंगे. Third important point यहाँ पे बताया हुआ है कि अगर आपको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना है, तो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने के लिए आपके पास आपके प्रॉफिट की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, जो हमें इस फाइनल अकाउंट से मिलेगी. तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इज ऑल्सो फॉलोइंग दिस अकाउंटिंग ईयर विच स्टार्ट्स फ्रॉम अप्रैल 1st टू 31st मार्च. तो सेम अकाउंटिंग ईयर इज फॉलोड फॉर फाइलिंग इनकम टैक्स रिटर्न बाय द बिजनेस फर्म. If any business follow the other accounting year, then also it has to prepare account on the basis of accounting year to file their income tax return.
अगर कोई बिजनेसमैन मान लो जनवरी से दिसंबर का अकाउंटिंग ईयर रखता है, 1 जनवरी को स्टार्ट करता है, 31 दिसंबर को एंड करता है, तो उनको भी फिर अगर इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना है तो उनको अपना प्रॉफिट फाइल करना पड़ेगा अप्रैल से मार्च का। इसलिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भी बोलता है कि एवरी बिजनेसमैन हैज टू प्रिपेयर फाइनेंशियल अकाउंट ऑन 31 मार्च, दैट मीन्स दे हैव टू फॉलो द सेम अकाउंटिंग ईयर। तो ये था सम इंटरेस्टिंग पॉइंट। एक और अकाउंट भी इसमें आता है, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट। तो जो बिजनेस फर्म ट्रेडिंग का काम नहीं करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं, मतलब प्रोडक्शन का काम करते हैं, तो वो लोग अपने फाइनल अकाउंट में एक और अकाउंट बनाते हैं जिसका नाम है मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, जो हमारे सिलेबस में नहीं है, जिसको हम यहाँ कवर नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमें 3 अकाउंट कवर करना है, ट्रेडिंग अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और 1 स्टेटमेंट जिसका नाम है बैलेंस शीट। अच्छा, उसको बनाने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि कैपिटल आइटम्स क्या है और रेवेन्यू आइटम्स क्या है। अगर ये आपको समझ में आ जाएगा तो ये चैप्टर आपके लिए इजी हो जाएगा। तो सबसे पहले तो समझते हैं कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स क्या है। तो जो भी एक्सपेंडिचर होता है वो 2 तरह का होता है, यहाँ चार्ट में आपको दिख रहा होगा। देर आर 2 टाइप्स ऑफ एक्सपेंडिचर, 1 इज कैपिटल एक्सपेंडिचर एंड 2 इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और जो रिसिप्ट होता है, मतलब जो इनकम होता है, वो भी 2 तरह का होता है, 1 इज कैपिटल रिसिप्ट एंड 2 इज रेवेन्यू रिसिप्ट। तो 2 तरह का रिसिप्ट होता है, कैपिटल रिसिप्ट एंड रेवेन्यू रिसिप्ट, और एक्सपेंडिचर 2 तरह के होते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में एक और पार्ट भी है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो इनको पहले समझ लेते हैं, क्योंकि यही रिसिप्ट और यही एक्सपेंडिचर हमको इन फाइनल अकाउंट्स में रिकॉर्ड करने होते हैं। तो 1 बाय 1 हम समझ लेते हैं। सबसे पहले तो समझते हैं कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है। तो स्टार्ट करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर से। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है वो समझ लेते हैं। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर के बारे में बताया हुआ है, एन एक्सपेंडिचर इज कैपिटल एक्सपेंडिचर इफ इट लीड्स टू द एक्विजिशन ऑफ असेट, मे बी टेंजिबल और इनटेंजिबल असेट लाइक लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी, गुडविल। अगर आप कोई एक्सपेंस करते हो किसी असेट के पीछे, मान लो आपने बिल्डिंग खरीदा बिजनेस के लिए, या तो फर्नीचर खरीदा है, या तो कोई व्हीकल खरीदा है बिजनेस के लिए, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। और ये जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो बैलेंस शीट में असेट साइड बताए जाते हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर किसको बोलेंगे, तो सेकंड पॉइंट में बताया, इट हैज द इफेक्ट ऑफ इंक्रीजिंग द कैपेसिटी एंड द लाइफ स्पैन ऑफ द एग्जिस्टिंग फिक्स असेट। ये पॉइंट आपको बता रहा है, मैं एग्जाम्पल से दे रहा हूं, समझा रहा हूं। मान लो आपने कोई सेकंड हैंड मशीनरी खरीदा है, तो सेकंड हैंड मशीनरी अगर आप खरीदोगे तो उसमें आपको कुछ रिपेयरिंग का खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि नया मशीन नहीं खरीदा है, पुराना खरीदा है। तो उसमें अगर आप कुछ एक्सपेंस करते हो, जैसे मान लो मैंने 50,000 का कोई ओल्ड मशीन खरीदा, फिर उसमें मैंने 5,000 एक्सपेंस किया उसको अच्छी वर्किंग कंडीशन में लाने के लिए, तो यहाँ पे उस मशीन की कीमत हम 55,000 बोलेंगे, ना कि 50,000। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में वो एक्सपेंडिचर भी आ जाते हैं जिससे हम हमारी एग्जिस्टिंग फिक्स असेट की लाइफ बढ़ाने के लिए कोई एक्सपेंस करते हैं। मान लो आपने कोई नया बिल्डिंग खरीदा है और नए बिल्डिंग में आपने पेंटिंग का काम करवाया, तो बिल्डिंग खरीदने बाद आपने जो पेंटिंग का एक्सपेंडिचर करवाया तुरंत ही, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में काउंट होगा। थर्ड पॉइंट में आपको बताया, इट हेल्प्स इन डिक्रीजिंग वर्किंग एक्सपेंस और इंक्रीजिंग एफिशिएंसी और इकोनॉमी ऑफ ऑपरेशन। तो कुछ एक्सपेंडिचर हम इसलिए करते हैं ताकि हमारे एक्सपेंस कम हो, फिर से बोल रहा हूं, कुछ एक्सपेंस हम इसलिए करते हैं ताकि हमारे अदर एक्सपेंस कम हो। जैसे कि सिंपल सा एग्जाम्पल दे देता हूं, अगर आपके पास व्हीकल है, अगर आप व्हीकल को रेगुलरली सर्विस करवाते हो, तो उससे क्या है, आपके बहुत सारे दूसरे एक्सपेंस कम हो जाएंगे। व्हीकल को रेगुलर सर्विस करवाने से क्या होगा, एक तो आपका एवरेज अच्छा आएगा, तो आपका जो पेट्रोल का एक्सपेंस है वो कम होगा। व्हीकल को आप सर्विस करवाते हो रेगुलरली, तो उससे क्या होगा, आपकी व्हीकल की एफिशिएंसी बढ़ेगी। तो ऐसे भी एक्सपेंस जो होते हैं, जो हम असेट के पीछे करेंगे, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में गिने जाएंगे। द बेनिफिट ऑफ सच एक्सपेंडिचर अक्रूज फॉर अ लॉन्ग टाइम।
तो कैपिटल एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंस है जिसका बेनिफिट हमको एक साल से ज्यादा टाइम के लिए मिलता है। मान लो आपने बिल्डिंग खरीदा है 10-15 लाख का, तो ये बिल्डिंग आपको बहुत सारे सालों तक काम देगा, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। पर अगर आप किसी वर्कर को सैलरी पे करते हो तो सैलरी का बेनिफिट आपको खाली 1 मंथ के लिए मिलेगा। तो कुछ एक्सपेंडिचर ऐसे हैं जिनका बेनिफिट हमको शॉर्ट पीरियड के लिए मिलता है, तो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर गिने जाएंगे। पर जो एक्सपेंस आपको लॉन्ग टाइम के लिए बेनिफिट देते हैं उनको कैपिटल एक्सपेंडिचर कहा जाएगा। अच्छा, कैपिटल एक्सपेंडिचर को फाइनल अकाउंट्स में कहां बताते हैं? तो जब हम बैलेंस शीट बनाएंगे तो बैलेंस शीट में असेट साइड कैपिटल एक्सपेंडिचर को रिकॉर्ड किया जाता है, जैसे कि प्लांट, मशीनरी, लैंड, बिल्डिंग, फर्नीचर, फिक्सचर्स, व्हीकल, ये सारे हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर है, उनको हम बैलेंस शीट में असेट साइड बताएंगे। तो ये आपका एक्सपेंडिचर का एक फर्स्ट पार्ट खत्म हुआ, कैपिटल एक्सपेंडिचर, जिसके लिए आपको ऐसा याद रखना है कि अगर आप कोई असेट खरीदते हो तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, और ये असेट हमको लॉन्ग टाइम के लिए बेनिफिट देगी। और दूसरा, इस कैपिटल एक्सपेंडिचर को, इस असेट को हम बैलेंस शीट में असेट साइड बताएंगे। तो ये हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर के बारे में। अब हम समझ लेते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर के बाद रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर है जो हमें शॉर्ट पीरियड के लिए बेनिफिट देते हैं, जिनका बेनिफिट हमें लॉन्ग टाइम के लिए नहीं मिलता है। हमारे डे टू डे जो भी एक्सपेंसेस है, रोज बरोज के जो भी खर्चे हैं बिजनेस के, वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रेडिंग अकाउंट या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड लिखे जाते हैं। मैंने अभी आपको बताया कि कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है, मतलब कि असेट परचेज का जो एक्सपेंडिचर है, वो बैलेंस शीट में असेट साइड बताया जाता है, जबकि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो हमारे रोज बरोज के छोटे मोटे खर्चे हैं, वो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या तो ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट साइड पर बताएंगे, बिकॉज इट इज दे आर द रूटीन एक्सपेंसेस। तो उसका मीनिंग आपको दिया हुआ है, एनी एक्सपेंडिचर हुज बेनिफिट अक्रूज ओनली इन द करंट अकाउंटिंग पीरियड इज नोन एज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो ऐसा कोई भी एक्सपेंस जिसका बेनिफिट आपको करंट अकाउंटिंग पीरियड में ही मिलेगा, लॉन्ग टाइम तक जिसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहा जाएगा। तो कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिए हुए हैं ताकि आप इसको समझ सको। देखो, फर्स्ट पॉइंट में क्या बताया है, इट इज इनकर्ड, मतलब इट इज पेड ऑन डे टू डे प्रोडक्शन और रनिंग डे टू डे बिजनेस, जैसे कि अमाउंट स्पेंट ऑन वेजेस, अमाउंट स्पेंट ऑन सैलरी, रिपेयरिंग एक्सपेंस, अपकीप ऑफ लॉन्स एंड गार्डन्स, गार्डन के खर्चे, पावर, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, फ्यूअल चार्जेस, कैरेज इनवर्ड, कैरेज आउटवर्ड, एक्साइज ड्यूटी, ये जो छोटे मोटे खर्चे हैं वो सारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, क्योंकि उनका बेनिफिट आपको कुछ टाइम तक ही मिलेगा, लॉन्ग टाइम तक आपको नहीं मिलेगा। जैसे कि आपके बिजनेस में अगर वर्कर्स काम कर रहे हैं तो उनको आप जो वेजेस दोगे, सैलरी दोगे, तो हर महीने आप दोगे उनको, तो उसका बेनिफिट एक महीने के लिए ही मिलेगा। 1 मंथ वर्कर ने काम किया, हमने 1 मंथ का उसको सैलरी दे दिया, तो यहाँ पे मैटर खत्म हो गया। उसने काम किया, हमने पेमेंट कर दिया। अब आप ऐसा नहीं बोल सकते उस वर्कर को कि मैंने आपको एक महीने का सैलरी दिया है तो आप 2-3 साल तक हमारे यहाँ काम करो। नहीं, अगर आपको उनको काम करवाना है तो आपको हर महीने उनको सैलरी देते रहना है। तो ये छोटे छोटे एक्सपेंस है जिनको हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहेंगे। इट फैसिलिटेट्स द ट्रेडिंग एक्टिविटीज ऑफ एन एंटरप्राइज। ट्रेडिंग एक्टिविटी का मतलब क्या होगा? बाइंग एंड सेलिंग। आपका जो रोज बरोज का ट्रेडिंग का बिजनेस है उसको चलाने के लिए ये एक्सपेंडिचर जरूरी है। इट प्रोवाइड्स एनी बेनिफिट ऑफ इमीडिएट एंड नॉन रिकरिंग नेचर। मतलब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का बेनिफिट आपको बार बार नहीं मिलेगा, एक ही बार मिलेगा। जैसे कि एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, मान लो आपने ट्रांसपोर्ट चार्जेस पे किए, आपका बिजनेस बड़ौदा में है और आप अहमदाबाद से मान लो कुछ चीजें खरीदते हो, रॉ मटेरियल खरीदते हो,
तो उसके लिए आपने ट्रक वाले को ट्रांसपोर्ट के चार्जेस दिए, मान लो 5,000 रुपीज पे किया, तो ये बेनिफिट हमको एक ही टाइम मिलेगा, बार बार नहीं मिलेगा। इस 5,000 में हम उस ट्रांसपोर्ट वाले को ऐसा नहीं बोल सकते कि आप हमें दूसरी बार भी माल दे जाओ, बार बार हम उसकी फैसिलिटी नहीं ले सकते, ओनली वन टाइम वी कैन गेट द बेनिफिट। तो ऐसे एक्सपेंडिचर जिसका बेनिफिट आपको एक ही बार मिलता है और तुरंत मिलता है, बार बार नहीं मिलता है, वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। और जो एक्सपेंस एक बार करने से बेनिफिट लॉन्ग टाइम तक मिलता है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। सिंपल सा एग्जांपल दे देता हूं, अगर आपने प्लांट एंड मशीनरी खरीदा है तो ये प्लांट एंड मशीनरी आपको लॉन्ग टाइम तक बेनिफिट देगा, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ। पर अगर आपने वर्कर्स को सैलरी दिया या तो कोई छोटा मोटा रिपेयरिंग का काम करवाया आपके बिजनेस में, तो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, क्योंकि उसका बेनिफिट शॉर्ट पीरियड के लिए मिलता है। अच्छा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हम कहां बताएंगे? तो जब आप फाइनल अकाउंट्स बनाओगे तो उसमें ट्रेडिंग अकाउंट या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उसकी डेबिट साइड पर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर लिखा जाता है। अब कौन सा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रेडिंग अकाउंट में लिखेंगे और कौन सा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लिखेंगे, उसके लिए हम आगे फॉर्मेट देखने वाले हैं। तो ये दो बात हो गई एक्सपेंडिचर की। फिर से मैं आपको बता देता हूं, मैंने आपको दो चीजें बताई, एक्सपेंडिचर दो तरह के होते हैं, कैपिटल एंड रेवेन्यू। कैपिटल एक्सपेंडिचर लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर है, असेट परचेस किया है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर डे टू डे बिजनेस एक्सपेंडिचर है, छोटे मोटे बिजनेस के जो एक्सपेंसेस हम पे करते रहते हैं वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, उसका बेनिफिट शॉर्ट पीरियड के लिए मिलता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर बैलेंस शीट में असेट साइड बताए जाते हैं, जैसे कि प्लांट मशीनरी लैंड बिल्डिंग फर्नीचर फिक्स्चर्स, ये सारी चीजें हम असेट साइड बताएंगे। और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रेडिंग अकाउंट या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड पे बताए जाएंगे, जैसे कि वर्कर्स को सैलरी दिया, वेजिस पे किया, स्टेशनरी का एक्सपेंस हुआ, ये सारे एक्सपेंसेस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। अच्छा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में एक स्पेशल कैटेगरी है जिसका नाम है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, इसके बारे में थोड़ा समझना पड़ेगा। अच्छा, कुछ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ऐसे होते हैं जिसका बेनिफिट आपको लॉन्ग टाइम तक मिलता है, देर आर सम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर विच गिव बेनिफिट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। ऐसे तो मैंने आपको अभी बताया कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर शॉर्ट पीरियड के लिए बेनिफिट देते हैं, 1 month के लिए बेनिफिट देंगे या तो 1 year तक बेनिफिट देंगे, उससे ज्यादा वो बेनिफिट नहीं दे सकते। पर देर आर सम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर विच गिव बेनिफिट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, तो उनको डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहा जाता है। तो समटाइम्स अ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इनकर्ड इन वन पीरियड में गिव बेनिफिट फॉर मोर देन 1 year, सच रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आर क्लासिफाइड एज डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब उसमें एक एग्जाम्पल दिया है, उसको समझते हैं। हैवी एक्सपेंडिचर ऑन एडवर्टाइजमेंट एंड पब्लिसिटी और रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑफ ए न्यू प्रोडक्ट गिव्स बेनिफिट फॉर मेनी इयर्स एंड देयरफॉर कंसीडर एज डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो नॉर्मली एडवर्टाइजमेंट का जो एक्सपेंडिचर होता है, पब्लिसिटी का जो एक्सपेंडिचर होता है, वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड लिखना होता है। पर कभी कभी हम एडवर्टाइजमेंट का इतना बड़ा एक्सपेंडिचर कर देते हैं कि उसका बेनिफिट हमें लॉन्ग पीरियड तक मिलता है। जैसे कि एक एग्जांपल देता हूं, मान लो आपकी कंपनी की प्रोडक्ट की एडवर्टाइज करने के लिए आप किसी एक्टर को या एक्ट्रेस को अपॉइंट करते हो और ऐसा डिसाइड होता है कि नेशनल मीडिया पे आपकी एडवर्टाइजमेंट देखेगी, उस एक्टर के साथ आपकी प्रोडक्ट आएगी और एडवर्टाइजमेंट देखेगा, मान लो 3 या 4 महीने तक नेशनल मीडिया पे, जी टीवी पे या तो जो बड़ी बड़ी टीवी चैनल्स है उन पर। तो आपकी प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट वो हीरो हीरोइन करेंगे, वो एक्टर एक्ट्रेस करेंगे, उसके लिए मान लो आपने 2 करोड़ रुपए का एक्सपेंस किया। अब आपकी एडवर्टाइजमेंट 4 महीने तक दिख रहा है टीवी पर, जिसके पीछे आपने 2 करोड़ रुपीज का एक्सपेंस किया हुआ है,
चार महीने के बाद एडवर्टाइज तो खत्म हो जाएगी, पर उसकी जो इफेक्ट रहेगी वो लॉन्ग टाइम तक रहेगी। लोगों के माइंड में रहेगा कि इस एक्टर ने, इस एक्ट्रेस ने इस प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट की है। तो इस वजह से हमारे सेल्स पे इफेक्ट होगा, हमारी प्रोडक्ट का सेल्स बढ़ेगा। तो एडवर्टाइजमेंट तो हमने चार महीने के लिए ही की है, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हुआ, पर इसका बेनिफिट, इस 2 करोड़ रुपीज का जो एक्सपेंडिचर हुआ उसका बेनिफिट हमें बहुत सारे सालों तक मिलने वाला है। तो इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड 2 करोड़ रुपीज पूरा नहीं लिखेंगे। हम क्या करेंगे, इस 2 करोड़ को जितने साल तक हमें बेनिफिट मिलने का एक्सपेक्टेशन है उसमें डिवाइड कर देंगे। मान लो हमको 5 साल के लिए बेनिफिट मिलने के चांसेस है, तो 2 करोड़ को 5 ईयर से डिवाइड कर दो तो 40 लाख आएगा। तो एवरी ईयर 40 लाख रुपीज वी विल शो इन द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड एज एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर, और बाकी की जो अमाउंट है, जैसे कि पहले साल 2 लाख में से 40 लाख रुपीज हमने एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर लिया, और 1 करोड़ 60 लाख जो बाकी बचा उसको हम असेट बताएंगे और उसको हम बैलेंस शीट में असेट साइड बताएंगे, ह्यूज एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर। तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की ट्रीटमेंट इस तरीके से होती है कि पूरा का पूरा 2 करोड़ रुपया जो आपने पे किया है, 2 करोड़ रुपीज पे किया है, उसको एक्सपेंस नहीं बताओगे, उसको आप 5 साल में डिवाइड कर दोगे या तो 10 साल में डिवाइड कर दोगे एज पर योर एक्सपेक्टेशन। तो हमने 2 करोड़ को 5 साल में डिवाइड कर दिया, तो एवरी ईयर 40 लाख रुपीज आएगा। तो 40 लाख रुपीज हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड लिखेंगे एज ए एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर, और जो बाकी की अमाउंट है 1 करोड़ 60 लाख उसको हम बैलेंस शीट में असेट साइड बताएंगे। एवरी ईयर 40 लाख 40 लाख हम राइट ऑफ करते जाएंगे। तो इस तरीके से डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का ट्रीटमेंट होता है। जब एक्सरसाइज लेंगे तो ये पॉइंट उस वहां पे आएगा। सो वी वर डिस्कसिंग अबाउट प्रिपरेशन ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसमें मैंने स्टार्ट यहां से आपको किया कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स। सबसे पहले हमने एक्सपेंडिचर की बात की, देर आर 2 टाइप्स ऑफ एक्सपेंडिचर, कैपिटल एंड रेवेन्यू। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो असेट परचेस के एक्सपेंडिचर है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, उसको बैलेंस शीट में असेट साइड बताते हैं। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हमारे रोज बरोज के खर्चे हैं, इसको ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड बताते हैं। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में एक स्पेशल कैटेगरी है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जिसकी ट्रीटमेंट मैंने आपको अभी बताई और आगे भी एक्सरसाइज में आएगी। तो ये हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब बात करते हैं रिसिप्ट का। तो जिस तरीके से एक्सपेंडिचर होता है उसी तरह से रिसिप्ट होता है। देयर आर 2 टाइप्स ऑफ रिसिप्ट्स, कैपिटल रिसिप्ट एंड रेवेन्यू रिसिप्ट। जैसे कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, उसी तरीके से जो इनकम होती है वो भी 2 तरह की होती है, कैपिटल इनकम एंड रेवेन्यू इनकम, जिसको यहां पे बोला है कैपिटल रिसिप्ट एंड रेवेन्यू रिसिप्ट। चलो सबसे पहले लेते हैं कैपिटल रिसिप्ट क्या है। तो देखो, कुछ इनकम ऐसी होती है जो हमको रेगुलरली होती रहती है। अगर आप बिजनेस चलाते हो तो बिजनेस में कुछ इनकम ऐसी है जो आपको रेगुलरली होती रहेगी। जैसे कि आप जिस प्रोडक्ट का सेल कर रहे हो उसकी सेल्स की इनकम, इनकम फ्रॉम द सेल ऑफ गुड्स रेगुलरली होती रहेगी। अगर आप कॉलेज या तो स्कूल चला रहे हो तो बच्चों से जो फीस मिलेगा वो रेगुलरली मिलता रहेगा, हर महीने मिलता रहेगा। तो जो इनकम रेगुलरली आपको मिलती है उसको रेवेन्यू रिसिप्ट कहेंगे, और रेवेन्यू रिसिप्ट जो होगी वो आप ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड पर बताओगे या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्रेडिट साइड पे बताओगे। कौन सी इनकम कहां बतानी है वो आगे फॉर्मेट में हम देखेंगे। अगेन, रेवेन्यू रिसिप्ट क्या है? रेवेन्यू रिसिप्ट आर द रेगुलर रिसिप्ट, रेवेन्यू रिसिप्ट आर द रिकरिंग इनकम, जो इनकम हमको बार बार होती है। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, इनकम फ्रॉम द सेल ऑफ गुड्स रेगुलरली इनकम होता रहेगा, इनकम फ्रॉम फीस, अगर आप कोई इंस्टीट्यूट चला रहे हो,
कॉलेज चला रहे हो, स्कूल चला रहे हो, तो बच्चों से जो फीस मिलेगा वो रेगुलर इनकम है, वो रेवेन्यू इनकम है, रेवेन्यू रिसिप्ट है। अब कैपिटल रिसिप्ट क्या है? तो दे आर ऑल्सो वन टाइप ऑफ इनकम, दे आर ऑल्सो वन टाइप ऑफ रिसिप्ट, बट दे आर ऑफ नॉन रिकरिंग नेचर, बार बार नहीं होगी वो इनकम। जैसे कि बिजनेसमैन बिजनेस स्टार्ट करता है तो वो अपने बिजनेस में मान लो कैपिटल लेके आ रहा है, मिस्टर ए और मिस्टर बी ने बिजनेस स्टार्ट किया और दोनों मान लो एक एक करोड़ रुपया बिजनेस में लेके आ रहे हैं, तो ये उनका कैपिटल है। अब रोज वो 1 करोड़ रुपया लेके नहीं आने वाले हैं, एवरी डे दे विल नॉट ब्रिंग दिस मनी। तो जो कैपिटल रिसिप्ट है वो उसमें आएगा कैपिटल इंट्रोड्यूस बाय द ओनर। एक तो एक एग्जाम्पल ये हो गया। फिर कभी क्या होता है, हमारी जो बिजनेस में जो असेट्स होती है वो वर्किंग नहीं करती है या तो हमारे काम की नहीं होती है, तो कुछ असेट हम सेल कर देते हैं। मान लो हमारे पास बहुत सारी बिल्डिंग प्रीमाइसिस है या तो फैक्ट्री प्रीमाइसिस है हमारे बिजनेस में, और कुछ बिल्डिंग का हमको काम नहीं है तो हम उसको सेल कर देते हैं। तो मान लो आपने एक बिल्डिंग बेच दिया 50 लाख में, तो ये 50 लाख रुपीज का जो आपको रिसिप्ट हुआ वो कैपिटल रिसिप्ट है। अभी बिल्डिंग रोज आप नहीं सेल करने वाले हो, डेली आपका काम नहीं है। हाँ, बिल्डर की बात है तो अलग है। अगर बिल्डर की बात करते हैं तो बिल्डर का रोज का काम है सोसाइटी के मकान बेचना, तो उनके लिए वो रेवेन्यू रिसिप्ट होगी। पर हम हमारे लिए सेल इनकम फ्रॉम द सेल ऑफ बिल्डिंग, ये कैपिटल रिसिप्ट होगी। तो कैपिटल रिसिप्ट वो रिसिप्ट है जो आपको रेगुलरली नहीं होती है, नॉन रेगुलर नेचर की होती है, जिसके मैंने आपको एग्जाम्पल दिए, कैपिटल इंट्रोड्यूस बाय द ओनर, इनकम फ्रॉम द सेल ऑफ एनी असेट। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लो आपने बैंक से लोन लिया, बैंक से मान लो आपने 1 करोड़ का लोन लिया है, तो बैंक से जो आप लोन लोगे वो एक ही बार मिलेगा आपको, रोज तो आपको बैंक लोन देने वाले नहीं है, तो ये जो रिसिप्ट हुई एक ही बार हुई हमको, तो ये 1 करोड़ का जो आपने लोन लिया है वो आपका कैपिटल रिसिप्ट हो गया। तो इनकम दो तरह की होगी, रिसिप्ट दो तरह की होगी, एक तो रेगुलर जिसको रेवेन्यू बोलेंगे और एक नॉन रेगुलर जिसको कैपिटल रिसिप्ट बोला जाएगा। अब इसको कहां बताना है, तो जो कैपिटल रिसिप्ट होगी उसको हम बैलेंस शीट में बताएंगे लायबिलिटी साइड, और जो रेवेन्यू रिसिप्ट होगी उनको हम बताएंगे ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्रेडिट साइड। तो रेवेन्यू रिसिप्ट जो मैंने अभी बताया वही है। रेवेन्यू रिसिप्ट क्या है, रिसिप्ट वुड बी ट्रीटेड एज रेवेन्यू रिसिप्ट इफ इट अक्रूज ऑन अकाउंट ऑफ सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विस। आपने गुड्स सेल किया और आपको जो इनकम मिली वो रेवेन्यू रिसिप्ट है। इट इज ऑफ कॉमर्शियल नेचर एंड यील्ड्स सम इनकम टू द एंटरप्राइज ऑन अ रेगुलर बेसिस। जो इनकम आपको रेगुलरली मिलती रहती है वो रेवेन्यू रिसिप्ट है। इट इज ऑफ रिकरिंग नेचर, बार बार होती है इनकम, जैसे कि इंटरेस्ट रिसीव, डिविडेंड रिसीव, रेंट रिसीव्ड, सब्सिडी रिसीव्ड, ऑल दीज आर रेवेन्यू रिसीव्ड बिकॉज दे आर ऑफ रिकरिंग नेचर। कहां पे बताओगे इसको, तो दे आर रिटर्न ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ ट्रेडिंग अकाउंट या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। आगे फॉर्मेट में देखेंगे कौन सी रेवेन्यू रिसिप्ट कहां पे बतानी है। तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो था वो हमने कवर किया, थियोरिटिकल पोर्शन है पर प्रैक्टिकली इसके बहुत यूजफुलनेस है, क्योंकि जब आप फाइनल अकाउंट बनाओगे तो फाइनल अकाउंट में आपको ट्रायल बैलेंस दिया जाएगा और ट्रायल बैलेंस में बहुत सारी आइटम्स होगी, आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि इसको ट्रेडिंग अकाउंट में लिखना है या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लिखना है, बैलेंस शीट में लिखना है, असेट साइड लिखना है या लायबिलिटी साइड लिखना है। उसके लिए ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कंक्लूजन क्या निकलता है हमारा, मैं यहां पे आपको बता देता हूं। फाइनल कंक्लूजन हमारा क्या निकल रहा है, सबसे पहले तो अगर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, मतलब जो रोज बरोज के एक्सपेंसेस हम करते हैं वो बिजनेस के रोज के एक्सपेंस, उसको आप लिखोगे ट्रेडिंग अकाउंट में या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, कहां पे, डेबिट साइड पे।
डेबिट साइड पे उसको बताना है। ये हो गया आपका फर्स्ट पॉइंट, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रेडिंग अकाउंट या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड पे बताया जाएगा। चलो दूसरा पॉइंट क्या है, रेवेन्यू रिसिप्ट अच्छा, रेवेन्यू रिसिप्ट मतलब वो रिसिप्ट जो हमको रूटीन होती रहती है, इनकम फ्रॉम सेल ऑफ गुड्स, डिविडेंड रिसीव्ड, अगर कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया है तो इंटरेस्ट रिसीव्ड, ये रेवेन्यू रिसिप्ट है। इसको आप कहां पे बताओगे, तो इसको आप बताओगे ट्रेडिंग अकाउंट में या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उसमें आप उसको क्रेडिट साइड बताओगे। इनकम आर शोन ऑन द क्रेडिट साइड, एक्सपेंडिचर एक्सपेंसेस आर शोन ऑन द डेबिट साइड। तो ये हो गया रेवेन्यू का पॉइंट। फिर मैंने आपको बताया कैपिटल का पॉइंट, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर में क्या आएगा, आपने कोई असेट खरीदा, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जैसे कि आपने मशीनरी खरीदी तो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, व्हीकल्स खरीदे बिजनेस के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर नथिंग, दे आर जस्ट असेट, इसलिए उनको हमें बताना है बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में उनको हम बताएंगे असेट साइड। तो क्वेश्चन में अगर आपको ऐसा बताया हो एक्सपेंडिचर ऑन मशीनरी, तो आप उसको असेट साइड बताओगे, पर अगर आपको बोला हो रिपेयरिंग एक्सपेंसेस, तो उसको आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड बताओगे। एक्सपेंस कौन सा है वो देखना है और उसके हिसाब से आपको डिसाइड करना है उसको कहाँ लिखना है। अच्छा, उसी तरीके से कैपिटल रिसिप्ट आप इसको इनकम भी बोल सकते हो, बट ऑल रिसिप्ट आर नॉट इनकम, ऑल रिसिप्ट आर नॉट इनकम। जैसे कि ओनर ने 50 लाख रुपीज बिजनेस में इन्वेस्ट किया, तो ये रिसिप्ट है, इनकम नहीं है। इनकम कब होती है, इनकम आपको तब होगा जब हम कुछ सेल करेंगे या तो कोई इन्वेस्टमेंट किया होगा, तब इनकम होगा। सो एनी अमाउंट गिवन बाय ओनर इन द बिजनेस इज जस्ट रिसिप्ट, इट इज नॉट इनकम। तो कैपिटल रिसिप्ट में क्या आएगा, जैसे कि कैपिटल इन्वेस्टेड बाय द ओनर, कैपिटल रिसिप्ट है। लोन टेकन, बैंक से लोन लिया है, कैपिटल रिसिप्ट है। इनकम फ्रॉम सेल ऑफ असेट, अगर कोई असेट सेल कर दिया और आपको इनकम हुआ तो कैपिटल रिसिप्ट है। यहाँ पे भी एक चीज इंपॉर्टेंट है कि आपका बिजनेस असेट सेल करने का है, मान लो आपकी फर्नीचर की दुकान है, तो आप फर्नीचर सेल करते हैं, तो फर्नीचर असेट है, तो आप रोज फर्नीचर सेल करते हो तो उसमें से जो इनकम होगा वो आपका फिर रेवेन्यू इनकम हो जाएगा। पर मेरा बिजनेस मान लो असेट सेल करने का है ही नहीं, फर्नीचर बेचने का है ही नहीं, और मेरे बिजनेस में कुछ पुराना फर्नीचर है वो मैंने सेल कर दिया और इनकम हुआ, तो मेरा कैपिटल रिसिप्ट है। तो आप किस तरह का बिजनेस चलाते हो उसके हिसाब से भी डिसाइड करना पड़ता है, इट इज अ रेवेन्यू रिसिप्ट और कैपिटल रिसिप्ट। चलो इतना आपको समझ में आ रहा है, प्लीज रिप्लाई, आर यू गेटिंग दिस पॉइंट्स? अब आपको एक छोटा सा एक्सरसाइज दिया हुआ है और आपको डिसाइड करना है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर है या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कैपिटल एक्सपेंडिचर वो होते हैं जिसका बेनिफिट लॉन्ग टाइम के लिए मिलता है, पहली बात तो ये, कैपिटल एक्सपेंडिचर का बेनिफिट लॉन्ग टाइम के लिए मिलेगा, और जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा उसका बेनिफिट आपको 1 साल या 1 साल से कम पीरियड के लिए मिलेगा। तो वन बाय वन हम देखते हैं और डिसाइड करते हैं। चलो फर्स्ट पॉइंट,
कुछ एक्सरसाइज कुछ पॉइंट्स हम देख लेते हैं. लीगल एक्सपेंस इनकर्ड इन रेजिंग डिबेंचर लोन. आपने आपकी कंपनी के डिबेंचर्स इश्यू किए और डिबेंचर इश्यू करने के लिए आपको कुछ एक्सपेंस करना पड़ा, वकील को फीस पे करना पड़ा या तो कुछ लीगल एस्पेक्ट से लीगल डॉक्यूमेंट्स बनाने पड़े, उसके पीछे आपको एक्सपेंस हुआ. तो ए वाला जो एक्सपेंडिचर है जिसमें आप लोन बोरो कर रहे हो उसके लिए एक्सपेंडिचर किया है, तो दैट्स व्हाई इट इज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर बिकॉज इट इज रिलेटेड इन रेजिंग द फंड. तो इसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर में कंसिडर करेंगे. जैसे कि आपने मान लो मशीन खरीदा है 50,000 का और उस मशीन को इंस्टॉल कराने के 5,000 एक्सपेंस हुए, तो बोलो मशीन की वैल्यू क्या गिनोगे आप, 50,000 गिनोगे या 55,000 गिनोगे? डेफिनेटली 55,000 गिनेंगे. 55,000 डेफिनेटली. उसी तरीके से यहाँ आपने डिबेंचर से पैसा कलेक्ट किया और उसके लिए आपको कुछ एक्सपेंस हुआ, तो डेफिनेटली वो एक्सपेंस भी उसमें ऐड कर देंगे हम, इसलिए कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा. सो दिस इज ए कैपिटल एक्सपेंडिचर. एक ये पॉइंट हो गया. तो जब आपको एक्सरसाइज में ये वाला पॉइंट दिया हो तो आपको फिर इसको कैपिटल जो डिबेंचर की अमाउंट है उसमें ऐड करना होगा. अच्छा, आगे बोला हुआ है लेबर वेलफेयर एक्सपेंस. लेबर के वेलफेयर के एक्सपेंस कैसे कैसे एक्सपेंस कर सकते हैं हम लेबर वेलफेयर के एक्सपेंस? तो लेबर के लिए हम कुछ फैसिलिटीज डेवलप करें, या तो लेबर्स के लिए कुछ ऐसा एक्सपेंस करें जैसे उनका वर्किंग कंडीशन में जहां पे वो लोग काम कर रहे वहां पे उनको कोई प्रॉब्लम ना आए और अच्छे तरीके से वो काम कर पाए, तो वो लेबर वेलफेयर एक्सपेंसेस. अब इसमें दो तरह के एक्सपेंस हो सकते हैं. मान लो जहां पे वर्कर्स काम कर रहे हैं वहां पे आपने एसी लगा दिया, वर्कर्स जहां पे काम कर रहे हैं वहां पे आपने पंखे लगा दिए, वर्कर्स के सेफ्टी के लिए आपने कुछ एक्सपेंस किया, तो ये सारे एक्सपेंसेस है जो लॉन्ग टर्म के लिए बेनिफिट देंगे. पर कुछ एक्सपेंस ऐसे भी होंगे जो छोटे छोटे होंगे जो लेबर के वेलफेयर के लिए आप कर रहे हो, तो आपको देखना होगा क्वेश्चन में कि किस तरह का बिजनेस है और उसके हिसाब से डिसाइड करना है. अगर कुछ भी नहीं दिया है तो आप उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में कंसिडर करोगे. लेबर वेलफेयर एक्सपेंसिस यू विल कंसिडर इन द रेवेन्यू एक्सपेंस इफ नथिंग इज स्पेसिफाइड. पर मान लो आपको क्वेश्चन में ऐसा दिया है सेफ्टी इक्विपमेंट्स परचेज फॉर द वर्कर्स, जिसमें उनका सेफ्टी शूज परचेस किया, सेफ्टी जैकेट परचेस किया, ये तो लॉन्ग टर्म एक्सपेंस हो गया, उसका बेनिफिट हमको लॉन्ग टर्म मिलेगा, तो फिर वो कैपिटल में जाएगा. तो यू हैव टू थिंक विच टाइप ऑफ लेबर वेलफेयर एक्सपेंसिस डन. थर्ड पॉइंट में आपको बताया सब्सिडी रिसीव्ड. देखो सब्सिडी रिसीव्ड है मतलब ये तो इनकम हो गया, तो यहाँ पे उन्होंने कुछ रिसिप्ट भी दिया हुआ है, दे हैव गिवन सम रिसिप्ट्स आल्सो.